तो यह देखिए एक ऐसा कीट है या ऐसा पतंगा है तो देखने लगता है कि पत्ती है या पौधे में छिप जाता है, पता लगता है कि पौधे में पत्ती है कि कीड़ा है कि कीट पतंग है या पौधे के लिए हानिकारक होता है, पत्ते को खा जाता है। देखने में पता नहीं चलता है कि कीट पतंग है या पत्तियाँ हैं। कितना इसमें कई रंग के हैं, हरा है, उजला है और देखने में भी कितना खतरनाक लगता है। देखिए आँख इधर है, देखिए कई पैर इसका है। यह पौधे में देखने को मिलता है और पौधे के लिए हानिकारक भी होता है कीट पतंग। देखिए